हाय फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे टेक्निकल वर्ल्ड जो चैनल में आपका। आज हम आपको बताने वाले हैं वाटर हीटर कैसे बनाते हैं पानी को गर्म करने के लिए, वो भी घर में दोस्तों। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा दोस्तों। तो वाटर हीटर बनाने के लिए सबसे पहले आपको चाहिए होगी एक पीवीसी पाइप के टुकड़े की ज़रूरत, और इलेक्ट्रिक वायर जो होती है दोस्तों उसकी ज़रूरत भी आपको पड़ेगी। कुछ इस तरह की वायर जो होती है दोस्तों, ये प्लग दोस्तों। और ज़रूरत पड़ेगी साथ में दोस्तों आपको इस तरह की कुछ आयरन वायर की दोस्तों। ये भी आपको इलेक्ट्रिक शॉप में आराम से मिल जाएगी दोस्तों। आप देख सकते हैं ये कुछ इस तरह होती है। आपको करना क्या होगा दोस्तों, इस वायर के एंड को इस वायर के एंड के साथ आपको जोड़ना होगा दोस्तों। ये देखिए मैंने जोड़ा हुआ इस तरह से कुछ। फिर आपको दोस्तों पीवीसी पाइप को इसे इस तरह से कुछ लगाना होगा दोस्तों। आप देख सकते हैं दोस्तों इस तरह से। फिर आपको कुछ इस तरह से कर देना है। देखिए दोस्तों इस तरह से। और आपको फिर इस वायर के दूसरे एंड को भी इसके साथ जोड़ देना है। देखिए दोस्तों मैंने इसे जोड़ दिया है। तो ये रहा दोस्तों हमारा वाटर हीटर। तो चलिए इसे आपको इसके इस एंड में ग्लू गन लगा लेनी दोस्तों। तो चलिए इसे पहले टेस्ट करके देख लेते हैं। आप देख सकते हैं दोस्तों मैंने इसे पानी में डाल दिया है, और इसके इस एंड को मैं बिजली के साथ लगा रहा हूँ दोस्तों। ये देखिए और यहाँ से आपको दोस्तों कर देना ऑन। आप देख सकते हैं दोस्तों उसने पानी गर्म करना बंद शुरू कर दिया दोस्तों। देख सकते हैं दोस्तों। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी दोस्तों तो इसे लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और मेरे चैनल को शेयर ज़रूर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय।